फिनीजर में। और आज मेरा भाई तोते लाया, छोटे छोटे से हैं, उसके लिए उसे लैग दिया लाया है। और हम लोग आपके लिए 2 दिन बाद हर 2 दिन बाद हम लोग इसको वीडियो दिखाएंगे। और ये जब बड़ा हो जाएगा हम लोग इसको बाती भी सिखाएंगे। ये वो जो ग्रीन वाला तोता है वही है। Los palabras